हेलो एवरीवन, मेरा नाम है रचित और आप देख रहे हैं टेक्निकल वर्ड। चलिए शुरू करते हैं। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया गया है, उसे टच करें। उसके साथ में बेल आइकन को जरूर ऑन कर लें ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। आज हम बात करने वाले हैं कि बुलेट ट्रेन कब आएगी इंडिया में और कब से इसकी स्टार्टिंग होगी। जैसे कि 2 दिन पहले ही अभी बुलेट ट्रेन की नींव रख दी गई है। इसकी लाइनें बिछनी शुरू हो गई हैं। इसकी नींव पीएम मोदी और जापान के पीएम दोनों ने मिलकर रखी। यह ट्रेन अहमदाबाद से मुंबई तक चलेगी, जो कि 506 किलोमीटर का रास्ता तय करेगी। इसकी स्पीड 356 किलोमीटर पर हावर होगी। यह ट्रेन 2 घंटे और 58 मिनट में अहमदाबाद से मुंबई पहुंचेगी। इसके बीच में 12 स्टेशन में ये ट्रेन रुकेगी और 3 मिनट हर स्टेशन पर इसका स्टॉप होगा। इसके बाद चलते हुए थोड़ा टाइम लग जाता है, स्पीड पकड़ते टाइम लग जाता है, तो इसलिए 2 घंटे और 58 मिनट में यह अपना पूरा रास्ता तय करेगी और आप लोगों को मुंबई पहुंचा देगी। 506 किलोमीटर के रास्ते में 7 किलोमीटर ये ट्रेन समुद्र के ऊपर से या समुद्र के नीचे से, जैसे भी अभी तक यह तय नहीं हुआ है कि कैसे इस ट्रेन को निकाला जाएगा, लेकिन 7 किलोमीटर समुद्र का रास्ता तय करेगी 506 किलोमीटर में से, और 21 किलोमीटर सुरंग में से इस ट्रेन को जाना होगा। इस ट्रेन को चलाने का पूरा खर्चा 1,25,000 करोड़ रुपए, और जो कि इसमें से 80,000 करोड़ रुपए का लोन जापान ने भारत को दिया है और 45,000 करोड़ रुपए इंडिया अपनी जेब से लगा रहा है। इंडिया वर्ल्ड का 9वां देश होगा जहां बुलेट ट्रेन चलाई जाएगी। इससे पहले 8 देशों में बुलेट ट्रेन चल रही है, और इस बुलेट ट्रेन की लाइन बिछाने के लिए जिस साइंटिस्ट को बुलाया गया है वो इंडिया का ही है। इंडिया में ही वो बड़ा हुआ है, इंडिया में ही पैदा हुआ था। इंडिया से ही स्टडी करके वो जापान गया है और अभी इंडिया में ही उसे वापस बुलाया गया है लाइन बिछाने के लिए। इस टाइम वो जापान का इंजीनियर ही माना जाएगा, लेकिन अब इंडिया में वो आकर बुलेट ट्रेन की लाइन को बिछा रहा है। इंजीनियर्स ने 5 साल का समय मांगा है लाइन बिछाने के लिए, और यह ट्रेन इसलिए 2022 में इंडिया से शुरू हो जाएगी। अभी तक सिर्फ अहमदाबाद से मुंबई ही यह ट्रेन चलाने का सोचा गया है, कहीं दूसरी जगह इस ट्रेन को चलाने के बारे में नहीं सोचा गया। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसको टच कर लें और उसके साथ में जो बेल आइकन आएगा उसको भी ऑन कर लें। उससे आपको पता चल जाएगा कि मैंने कब वीडियो डाली है और आप वो वीडियो देख सकेंगे। तब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय।